तो आज हमारे पास है BMW की गाड़ी। चलो एक मैप सिलेक्ट करते हैं और फटाक से गेम प्ले शुरू करते हैं। देखो बहुत मजा आएगा। ये BMW की गाड़ी है ना, ये बहुत मस्त होती है। चलो तो लोडिंग में थोड़ी सी टाइम लेता। ये आ गया BMW, हमारा फेवरेट गाड़ी। देखो कैसे साउंड उमड़ रहा है, धमाके। तो मजा आ जाता। ओ ऑनलाइन प्लेयर है बहुत सारा इस मैप में, बहुत सारा। वो ये तो पोर्श है, पोर्श है ना? हाँ पोर्श ही है। चल तेरे साथ रेस करूंगा। रेस करेगा क्या? कहाँ जा रहा है तू? ये मैप बहुत अच्छा है। और ये देखो गाड़ी कैसे ड्रिफ्ट मारता है, बहुत ज्यादा अच्छी ड्रिफ्ट मारती है ये गाड़ी। स्पीड भी है और ड्रिफ्ट भी अच्छी मारती है। आपकी कौन सी गाड़ी बहुत ज्यादा पसंद है वो बताओ। वो पीछे मस्टैंग है, मस्टैंग है ना? हाँ मस्टैंग था, कहाँ गया? ये देखो मस्टैंग। बहुत सारे न्यू गाड़ी है इस गेम में। ये फुल्ली ऑनलाइन है। चलो इसके साथ रेस करते हैं। चल बेटे तेरे साथ रेस होता। तेरे को तो चुटकी में हरा दूंगा, चुटकी में। चल नाम की हुआ उसने गाड़ी कैसे यूज करी। चलो रेस शुरू कर दी। वो तो बहुत पीछे है, बहुत पीछे। दिखाता हूँ, देखा कितना पीछे है वो। उसने गाड़ी चेंज करी फिर भी मुझसे हार गया। चलो मैं जीत गया, बहुत अच्छा लग रहा है जीत कर। इस गेम में मजा ही आ जाता है। देखा इस मैप में बहुत ज्यादा यूनिक चीजें हैं, जैसे ये एकदम से कुदा दी। बहुत अच्छा लग रहा है इस गेम में। ये देखो ये कौन सी गाड़ी है? ये तो नॉर्मल गाड़ी है। ये कुदा दिया, देख रहे हो? ये मर्सिडीज BMW और एक BMW। ये आई थिंक M5 है। मेरा वाला जो है ना MS2 है। ये पता नहीं कौन सा है। मर्सिडीज G63। वो भाई साहब टक्कर लगा दिया। बहुत अच्छी गेम है। ग्राफिक्स देख रहा हूँ। ऐसे मेरे डिवाइस पर थोड़ी सी हाई में नहीं चलती, मीडियम में चला रहा हूँ, क्योंकि मैं स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इसीलिए दोनों को एक साथ करने के लिए थोड़ी सी लैग हो जाती है, इसीलिए मीडियम पे रखा है। बट हाई पे रखेंगे तो उसका ग्राफिक्स क्वालिटी और भी अच्छा होगा, इनहेंस कर देगा। अब जरूर से कमेंट करना आपका किस गाड़ी आपको ज़्यादा पसंद आता है, मर्सिडीज, BMW या ऑडी। मेरे पास एक ऑडी भी है। ये देखो BMW के अंदर साइड से वो देखो ट्रेन भी है। चलो ट्रेन को फॉलो करते हैं। देखो अंदर से भी मस्त लग रहा है, एकदम मस्त मस्त। ट्रेन को फॉलो कर रहे हैं हम। ट्रेन को धक्का लगा दिया ट्रेन की। चलो ट्रेन से के साथ एक रेस हो जाता है। देखो अंदर से मेरे पैर भी दिखा रहा है। और ट्रेन के साथ में जो रेस हुई थी वो मैंने जीत ली। ओ भाई साहब, ट्रेन की ट्रैक में आकर स्टॉप कर दिया गाड़ी। ओ ट्रेन ने मुझे धक्का मारी ट्रेन में। वहाँ पर जा नहीं सकते, ट्रेन जा रहा है। वहाँ पर एक बैरिकेड है इनविजिबल, तो वहाँ पर जा नहीं सकते। देखो यहाँ पर विंड टर्बाइन भी है। कैमरा एंगल चेंज कर लिया, जैसे आपको देखने में बहुत अच्छी लगेगी।
कैमरा एंगल चेंज करने की वजह से। वो देखो कैसे ड्रिफ्ट मारता हूँ मैं। देख रहा हूँ उसकी कार की जो टायर है, टायर मैंने मस्त टायर लगाए, मतलब ग्रिप रहता है टायर में। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। देखो मेरे शक है कि ये वाला BMW मैं खरीदूंगा। ये पीला कलर की ये BMW मैं खरीदूंगा ही। एक दिन ना एक दिन तो खरीदूंगी। अब मेरे बकबक बंद करते हो, एक सॉन्ग लगाते हो, चुपचाप से सॉन्ग सुनो और गेम प्ले एंजॉय करो। And I better shake that thing, yeah, no. Come on, get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy. Get drunk, up, percolate anything you want. For call it oscillate if I don't take pity. More to see you get live on the rhythm of my ride. And my lyrics up about electricity. Girl, nobody can do you nothing, cause you don't know your destiny. Yo, sexy ladies want war with us. You know they care with us, them not war with us. You know the club, them want flex with us. To get next with us, them not vex with us. From the dim want to ignite my flame. Girl, no call my name and it is my fame. It's all good, girl, turn me on till the early morn. Let's get it on, let's get it on till the early morn. Girl, it's all good. Get live when the rhythm it